हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त अब्दुल कुरद। तो दोस्तों, इधर में देख सकते हैं आप ये फार्मटेक 35 चैम्पियन, जिसका मैंने गियर का जॉब किया। जैसे मैंने एक पिछला वीडियो डाला था, उसमें बताया था कि उसका गियर का जॉब करना है हाइड्रोलिक का। तो ये पूरी तरह से कंप्लीट है। देख सकते हैं अभी अपने कार्य के लिए ये पूरी तरह से कंप्लीट है। दिखाओ उसका हाइड्रोलिक। देख सकते हैं दोस्तों, ये इसका हाइड्रोलिक, ये लीवर हमने डाउन किया। ये लीवर करीब से दिखाओ, करीब से दिखाओ। देख सकते हैं ये लीवर का सेटिंग बिल्कुल जहाँ से हमने उठाना चाहा। देख सकते हैं हाइड्रोलिक ये बिल्कुल डाउन है। देख सकते हैं जहाँ से हमने इसको उठाना चाहा, है ना, ये पूरी तरह से। और पूरा उठा लेने के बाद ये ओवरलोड नहीं होना चाहिए, है ना, इसमें से फ्री प्ले होना चाहिए। तो ये और ये ड्रॉप लीवर देख सकते हैं, यहाँ मिडल से काम करना चाहिए। देख सकते हैं, है ना, ये बिल्कुल मिडल से काम करेगा। तो अभी इसका भी गियर का जॉब वगैरह कंप्लीट करके रखा है हमने। तो ये फाइनल है। अभी हम ऑनर को डिलीवर करेंगे। इसी तरह से देख सकते हैं इधर में आ जाओ। अभी ये FT देख सकते हैं फार्मटेक 45। अभी उसका वायरिंग का जॉब बाकी है ना, थोड़ा बहुत लाइटिंग वगैरह का। तो इसमें भी मैंने गियर का जॉब किया था और हाइड्रोलिक का। तो ये भी अभी कार्य के लिए कंप्लीट तैयार है, बस केवल वायरिंग का काम बाकी है। एक मिनट देखना, मैं स्टार्ट करता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये भी दिखाओ, उसका भी हाइड्रोलिक दिखाओ, आ जाओ। तो देख सकते हैं दोस्तों, उसका ये हाइड्रोलिक, इसका भी लीवर जहाँ से हम इसको उठाना चाहेंगे। देख सकते हैं, है ना, ये अभी थोड़ा टाइट है, इस वजह से इधर बिठाओ, दो डाउन करो, हल्का सा वजन दो। हाँ, अभी ये ड्रॉप लीवर भी देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल जहाँ से मिडल से उठाना है। देख सकते हैं, है ना। चलो डाउन करो, इधर बिठाओ। तो इसका मैंने काम किया दोस्तों, हाइड्रोलिक का और गियर बॉक्स का। इधर में आ जाओ। और सबसे बड़ी दोस्तों इसमें समस्या ये थी कि ये ट्रैक्टर ज़रूरत से ज़्यादा ओवर हीटिंग हो रहा था। तो इसका भी हमने काम किया है। देख सकते हैं, काम के चलते मैं इसका पूरा वीडियो नहीं बना पाया कि उसमें क्या वजह थी, किस वजह से ये गर्म हो रहा था। लेकिन हाँ, इसको जुताई में ले जाने के बाद हम इसमें जो फॉल्ट था वो सॉल्व हुआ या नहीं हुआ, इसके ऑनर से खुद जानेंगे। इसको आज हम डिलीवर करेंगे, आज या तो कल। अभी तो काफ़ी वक्त हो गया है शाम का, तो हम इसको कल डिलीवर करेंगे और जुटाई में उसके ऑनर से बात करेंगे चलाने के बाद। तो वो वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा, तो वो वीडियो देखना भी ना भूले, बहुत जल्द आएगा। तो इसमें गर्म आने वाला प्रॉब्लम था, बहुत ही तेज़ गर्म हो रहा था ये ट्रैक्टर। इसी तरह से देख सकते हैं दोस्तों, इधर में आइसर खड़ा है। ये आइसर में मेरे को उसका हाइड्रोलिक का ऑयल वगैरह चेंज करना है, तो उसका भी जॉब होगा। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हैं ये न्यू हॉलैंड 4010 देख सकते हैं। यहाँ पे ट्रैक्टर का कंडीशन भी आप देख सकते हैं दोस्तों। ये ट्रैक्टर में समस्या ये है कि उसका ब्रेक, जब हम पैडल लगाते हैं, ब्रेक लगाते हैं, तो उसमें बहुत ज़ोरों से आवाज़ आती है। तो इसके लिए मेरे को इसको खोलना है। तो इसका वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा कि ये ब्रेक की आवाज़ जो है, इससे हमारे काफ़ी किसान भाई परेशान होते हैं। और एक साइड का ब्रेक ज़्यादा लगता है, एक साइड का कम। तो पहले मैं आपको उसको ट्रायल लेके दिखाता हूँ, है ना, कि इसमें आवाज़ किस तरह से आती है। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। हाँ, तो दोस्तों मैं आपको ट्रैक्टर स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि उसमें वजह किस तरह से है। तो मैंने ट्रैक्टर को कर लिया स्टार्ट। अब लगाते हैं हम इसको रिवर्स। तो अभी देखना दोस्तों, जैसे मैं ब्रेक लगाऊंगा ना, इसमें बहुत ज़ोरों से आवाज़ आएगी। और एक साइड का ब्रेक लगता है, एक साइड का नहीं लगता है। तो अभी देखना, मैं इसको रिवर्स में पहले ब्रेक लगा के आपको दिखाता हूँ। तो देखो दोस्तों, ये हमने ब्रेक लगाया, देखा आपने। अब ये मैंने ब्रेक छोड़ दिया। देखो दोस्तों, ये मैंने ब्रेक लगाया और अब मैं इसको फर्स्ट में डालता हूँ। अभी देखना दोस्तों, मैं इसमें ब्रेक लगाऊंगा। ये मैंने ब्रेक लगाया,
बहुत ही ज़ोरों से आवाज़ आता है ना। आपको महसूस होता होगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको सुनाने की, इसलिए मैंने माइक को बाहर रखा है ताकि आपको साफ आवाज़ सुनाई दे। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने माइक यहाँ पे जेब में लगाया है ताकि आपको आवाज़ अच्छे से सुनाई दे। अभी मैं उसको लगाता हूँ वापस से रिवर्स, देख सकते हैं है ना। अब मैं इसको फर्स्ट में लेता हूँ, अभी देख सकते हैं आप। तो ये एक बहुत तेज़ आवाज़ है। तो अब हम क्या करते हैं दोस्तों कि उसमें जो वजह है ना उसको हमें ठीक करना है। वीडियो काफ़ी मज़ेदार होगा दोस्तों, लेकिन आपको एंड तक देखना होगा। तो अब मैं करता हूँ दोस्तों ट्रैक्टर को बंद। ये कर लिया हमने बंद। तो कैमरा करीब ले लो अब। हाँ तो दोस्तों, ये ट्रैक्टर में जैसा मैंने न्यू हॉलैंड में आपको एक आवाज़ सुनाई, वो ब्रेक का आवाज़ है। तो इसके लिए मेरे को उसका ब्रेक वगैरह उसको खोलना होगा और उसका पूरा लिप कवर भी मैं खोल दूंगा। उसका ऑयल वगैरह हम चेक करेंगे, उसके बाद उसका लेज़र वगैरह चेक करेंगे। तो देख सकते हैं कि शाम का वक्त हो चुका है, तो अब इसको सवेरे खोलेंगे। अभी मेरे पास में वक्त नहीं है इतना, क्योंकि मुझे ये आइसर का भी काम करना है। तो इसका भी पूरा लिप कवर वगैरह खोल के उसका मेरे को केवल हाइड्रोलिक ऑयल चेंज करना है। हाइड्रोलिक गियर सब एक ही होता है। तो इसका भी हम गियर टॉप हाइड्रोलिक लिप कवर पूरा खोल देंगे। इसी तरह से हम न्यू हॉलैंड देख सकते हैं, इसको भी हम खोलेंगे और खोलने के बाद आपको बताएंगे कि उसमें कितना ऑयल जाएगा, कितने नंबर का जाएगा। क्योंकि दोस्तों इसको कम से कम 5 साल हो चुके हैं ये ट्रैक्टर को, तो इसका ऑयल वगैरह अभी तक ऑनर ने चेंज नहीं किया है। तो देखते हैं इसका कंडीशन क्या है। तो जल्दी से हम इसको सवेरे खोल लेंगे। खोलने के बाद आपको दिखाएंगे कि उसमें वजह क्या है, ये आवाज़ को कैसे ठीक किया जाता है ना। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पीछे वीडियो में दिखाया था कि इसका हमें ब्रेक में जो साउंड आता था, जो आवाज़ थी ब्रेक की, उसको बंद करना था। तो देख सकते हैं कि हमने इसका लिप कवर वगैरह उतार लिया है। उसके बाद हमने इसको अच्छे से क्लीन कर लिया है, क्योंकि दोस्तों जब भी इसमें आप ऑयल वगैरह चेंज करते हैं तो इसका क्लीन होना ज़रूरी है। तो उसका लेडर वगैरह हमने चेक किया, बिल्कुल ठीक था। उसमें ऑयल का ही प्रॉब्लम था। उसमें ऑयल पहले तो कम था और ऑयल का जो ग्रेविटी है वो ख़त्म हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑयल उसका जो हमने पुराना निकाला है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और उसका कालापन भी देख सकते हैं। तो ये ऑयल ख़राब होने की वजह से, और ऑयल भी कम निकला है जितना होना चाहिए। इसमें 23 लीटर ऑयल आता है। समझ लो आप 25 लीटर भी डाल दोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, है ना। 2 लीटर से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर ज़्यादा है, कम होगा तो प्रॉब्लम आएगा। तो ऑयल कम था और एक साइड का जो ब्रेक, जैसा मैंने बोला कि वो बहुत कम ले रहा था, तो उसका सेटिंग में प्रॉब्लम था। तो ये पूरा हमने अच्छे से क्लीन कर लिया, उसको सेट कर लिया है ना। क्योंकि दोस्तों काम के चलते मैंने उसका पूरा खोल फिटिंग का वीडियो आपको नहीं दिखाया है, तो करीब से दिखाओ। ऑयल को चेंज करने से पहले इस तरह से अच्छे से क्लीन होना चाहिए, जैसा कि आप देख सकते हैं, है ना। इसमें पूरा ऑयल निकालने के बाद इसको हमें अच्छे से वॉश करना है। अगर उसमें थोड़ा सा भी एमड़ी या कचरा रह जाता है तो फिर वही समस्या हमारे किसान भाई के सामने आएगी। उनका जो भी पैसा लगा है वो जाया जाएगा, क्योंकि उसमें गियर वगैरह जब चलता है ना तो उसमें रगड़ खा के कटाई बनती है, छोटी छोटी एमड़ी बनती है, वो सेक्शन फिल्टर को चौक करती है। और हाँ दोस्तों, जैसे आपने क्लीन किया, क्लीन करने के दौरान पहले हम डीजल का फुहार लगाते हैं, उसके बाद हम इसमें पानी का प्रेशर लगाते हैं। तो इसको बिल्कुल ड्राई करना है, बिल्कुल सुखा देना है। अगर इसमें थोड़ा सा भी डीजल रह गया या पानी रह गया तब भी हमारा जो नया ऑयल है उसको ख़राब कर देगा। पानी आने से बिल्कुल ऑयल का जो रंग है वो सफ़ेद हो जाएगा। बहुत से किसान भाइयों की कंप्लेन होती है। तो इसके लिए जैसा मैंने पिछले वीडियो डाले उसमें बताया था कि यहाँ पे इसमें एयर बडर लगा होता है, अगर वो चौक होगा तब भी आपका ऑयल का रंग पूरा चेंज हो जाएगा। तो अभी हमने इसको क्लीन किया। इसी तरह से हमें आइसर का भी देख सकते हैं, यहाँ पे इसका भी लिप कवर उतारा है, इसका भी हमें ऑयल चेंज करना है। तो पहले मैं आपको इसका वीडियो दिखाऊंगा, उसके बाद इसका भी दिखाऊंगा, इसको हमें कैसे क्लीन करना है। देख सकते हैं इसका भी पूरा हमने खोल के रखा है। तो चलो दोस्तों, इसमें हम कौन सा ऑयल यूज़ करेंगे, जैसा कि ऑयल कितना आएगा वो तो मैंने आपको बता दिया। कौन सी ब्रांड का ऑयल यूज़ करेंगे, हमें कौन सा ऑयल यूज़ करना चाहिए हमारे ट्रैक्टर में, वो पूरी बातें मैं आपको आगे बताता हूँ। वीडियो में एंड तक बने रहें। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पीछे क्लीन करके दिखाया, तो इस तरह से क्लीन होना ज़रूरी है। तो अभी हम इसमें ऑयल डालना है। तो पता नहीं ये हमारे किसान भाई ये कौन सा ऑयल उठा के आ गए, देख सकते हैं यहाँ पे, न तो उस पर कोई अटा है न पता है, देख सकते हैं।
तो यही गलतियाँ करते हैं हमारे मैकेनिक भाई कि जो भी हाथ में आया, जो भी किसान ने ला के दिया वो डाल दिया, या तो खुद भी ला के डाल देते हैं। उसी वजह से फिर हमारे किसान भाई को लंबी लागत का सामना करना पड़ता है, बहुत मोटी लागत का सामना करना पड़ता है। तो अब हम इसमें डालेंगे ब्रांडेड ऑयल। वो कौन सी कंपनी का है वो भी दिखाएंगे। इसको पहले यहाँ से हटाओ, क्योंकि ये बेफजूल का खर्चा है, बिना फोकट के किसान भाई को ये लागत लगने वाली है, इससे तो ये हम नहीं डालेंगे। अब हम किसान से बात करते हैं, बोलेंगे कि हम ब्रांडेड कंपनी का ये ऑयल यूज़ करेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहे, हम दूसरा ऑयल मंगवाते हैं। हाँ तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको पीछे दिखाया कि वो ऑयल न तो उसका कोई अटा था न पटा था, है ना। देख सकते हैं यहाँ पे हमने ये ब्रांडेड ऑयल मंगवाया है, एटलांटिस। करीब से दिखाओ, देख सकते हैं ये एटलांटिस ऑयल, और ये संपूर्ण स्वदेशी, देख सकते हैं यहाँ पे भरोसा देश का। और हाँ दोस्तों, ये ऑयल, ये जो ब्रांड है हमारे भारत में, पूरे भारत में ये चलता है। देख सकते हैं यहाँ पे इनका ये कस्टमर केयर नंबर भी दिया है, देख सकते हैं यहाँ पे, और उनका लाइसेंस वगैरह भी देख सकते हैं आप यहाँ पे। इसका मतलब कि ये 100% ब्रांडेड है। मैंने आज तक काफ़ी कंपनियों के ऑयल यूज़ किए, इसमें इनका कभी भी ये नंबर या तो उनका ये लाइसेंस नंबर बहुत कम देखने को मिला है। तो ये भरोसा देश का, जैसा मैंने आपको बताया, देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये ब्रांडेड ऑयल है। तो हाँ मेरे किसान भाइयों, अगर आपको आपके ट्रैक्टर में जब भी, चाहे हाइड्रोलिक ऑयल हो गया, गियर ऑयल हो गया या इंजन ऑयल हो गया, आपको ब्रांडेड ही यूज करना है। अभी मैंने आपको दिखाया, इस पर कोई अटा पटा नहीं था। तो यही गलतियाँ करते हैं हमारे किसान भाई भी और मैकेनिक भाई भी। जो भी ऑयल मिलता है मार्केट से उठा के डाल देते हैं, फिर बोलते हैं हमारे ब्रेक में आवाज़ आने लगा, हाइड्रोलिक ठीक से काम नहीं करता है। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा दोस्तों, कि अगर आप जब भी ऑयल चेंज करते हैं तो सफाई होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इसको बिना साफ किए दुनिया का कोई भी नंबर 1 ब्रांड ला के डाल दो, वो ख़राब हो जाएगा। अगर उसमें सफाई के दौरान थोड़ा सा भी पानी रह गया या डीजल रह गया, तब भी आपका ऑयल ख़राब हो जाएगा। तो इस चीज़ का अवश्य आपको ध्यान रखना है। सफाई करने के बाद इसको अच्छे से ड्राई करके सुखा लेना है, उसके बाद ही ऑयल डालना है। तो अभी हम क्या करते हैं दोस्तों, ये ऑयल को ट्रैक्टर में हम ऐड करके आपको दिखाएंगे, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहना। हाँ तो दोस्तों, ये न्यू हॉलैंड 4010, जिसका डिप्रेशन ऑयल कह लो या गियर ऑयल कह लो, उसका जो कैपेसिटी कंपनी ने दिया है वो 23 लीटर का है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये 20 लीटर का कैन है और ये 10 लीटर का। तो हमें इसमें 23 लीटर डालना है। 23 की जगह पर अगर आप 25 लीटर भी डाल दोगे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, कम नहीं होना चाहिए, उसका जो कंपनी ने गेज दिया है उसके मुताबिक हमें ऑयल डालना होता है। तो देख सकते हैं कि ये ऑयल, इसका क्वालिटी भी हम देखते हैं। करीब में लाओ, देख सकते हैं इसका ये क्वालिटी दोस्तों आप। और उसमें जो चिकनाहट है आप खुद देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया ऑयल। तो इस तरह से ब्रांडेड ऑयल आप डालोगे ना, तभी आपका काम चलेगा, न कि कोई भी मार्केट से उठा के डाल देना है। बहुत बढ़िया ऑयल। चलो इधर डालो, इसमें उसका डेंट प्लग वगैरह लगा लिया है ना, देखना। चलो लगाओ जल्दी से। तो उधर से दिखाओ रेहान, धीरे से दिखाओ रेहान, धीरे से। देख सकते हैं दोस्तों ऑयल का क्वालिटी, करीब से दिखाओ। तो दोस्तों, जैसा कि ये ऑयल पे लिखा है भरोसा देश का, तो ये OIB ऑयल देख सकते हैं यहाँ पे, यूनिवर्सल ट्रैक्टर ट्रांसमिशन ऑयल। उत्तो का मतलब ये होता है OIB यानी ऑयल इमर्स ब्रेक। इसमें ये ऑयल को यूज़ किया जाता है। बहुत से लोग और बहुत से हमारे किसान भाई और मैकेनिक भाई भी ये गलती करते हैं कि 90 नंबर का ऑयल डाल देते हैं और फिर परेशान हो जाते हैं, बोले हमारी ब्रेक आवाज़ करने लगी, ठीक से ब्रेक नहीं लगती है। तो यही गलती, जो ट्रैक्टर में OIB ब्रेक है उसमें हमें उत्तो ऑयल डालना है। यूनिवर्सल ट्रैक्टर ट्रांसमिशन ऑयल ही हमें यूज़ करना है। 90 नंबर या 68 नंबर डाल दिया, और हाँ 68 नंबर तो केवल GCB के लिए होता है। बहुत से लोग ये ऑयल डाल देते हैं और फिर बड़ी लागत का सामना करते हैं। तो अगर आपको पता नहीं है तो हमारे वीडियो के माध्यम से आप काफ़ी कुछ जान सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अभी तक आपने आपका चहीता, आपका पसंदीदा यूट्यूब चैनल अब्दुल कुरैट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर ले, क्योंकि दोस्तों आपका चहीता, आपका पसंदीदा यूट्यूब चैनल अब्दुल कुरैट रोज़ाना आपके लिए ऐसे ही नए नए टॉपिक पे वीडियो लाता है
और आगे भी लाता रहेगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके इतने हमारे और किसान भाइयों में शेयर करें। तो जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि इसमें 23 लीटर ऑयल जाएगा, लेकिन मैं इसमें 23 की जगह पे 25 लीटर ऐड कर दूंगा, क्योंकि उसका पूरा लाइन खाली है ना। सेक्शन फिल्टर वगैरह हमने खोल दिया था। और हाँ दोस्तों, उसका फ़िल्टर वगैरह हमें पूरा चेंज करना है। जो सेक्शन फ़िल्टर है बाहर लगता है, उसको भी हमें चेंज कर देना है। तो चलो जल्दी से हम इसमें ऑयल वगैरह डालते हैं, और ऑयल डालने के बाद उसका पूरा फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करने के बाद हम आपको ट्रैक्टर स्टार्ट करके दिखाएंगे कि उसमें जो ब्रेक का आवाज़ था पहले, वो किस तरह से सॉल्व हो गया। वीडियो में आप एंड तक बने रहना। और हाँ दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे जैसा मैंने बताया आपको कि अगर आपको ये ऑयल को ख़रीदना है तो यहाँ पे इनका ये कस्टमर नंबर दिया है, करीब से दिखाओ, ये वाले नंबर पे अभी संपर्क करें और आप ये ऑयल मंगा सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ये नंबर पे संपर्क करके आप ये कंपनी के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो चलो एजाज इसको जल्दी से पूरा फिट कर लो। हाँ तो दोस्तों, अभी हमने इसका पूरा हाइड्रोलिक लिप कवर वगैरह फिटिंग कर लिया है। जैसा मैंने बताया कि उसका ब्रेक में आवाज़ था, तो हमने इसकी अच्छे से साफ़ सफाई की और उसके बाद हमने इसमें उत्तो ऑयल चेंज किया है। तो अब मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ, क्योंकि हमने उसका लेदर वगैरह पूरा खोल के चेक किया, वो बिल्कुल ठीक था। तो हमने क्या किया दोस्तों, इसको अच्छे से क्लीन किया है ना। उसमें जो भी कचरा वगैरह था उसको अच्छे से हमने क्लीन कर लिया है। उसमें आवाज़ आने की एक ही वजह थी कि इसमें ऑयल कम था और ऑयल भी पूरा ख़त्म हो चुका था। तो चलो अब देखते हैं कि अब आवाज़ आती भी है या नहीं। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो कल आपने देखा होगा दोस्तों कि उसमें बहुत ज़ोरों से एक आवाज़ आ रही थी ब्रेक लगाने पे। अभी देखते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, मैंने ये ब्रेक लगाया, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। अब इसको हम रिवर्स में भी ब्रेक लगाएंगे। देख सकते हैं ये ब्रेक लगाया, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। अब हम इसको आगे में ब्रेक लगाएंगे। देख सकते हैं दोस्तों, थोड़ा पीछे से दिखाना। अब रिवर्स में भी ब्रेक लगा के दिखाएंगे। देख सकते हैं। अब हम आगे में ले जाके उसको लगाएंगे ब्रेक। तो देखा दोस्तों, पहले इसमें बहुत ज़ोरों से आवाज़ आ रही थी ना। तो दोस्तों, अब ये पूरी तरह से अपने कार्य के लिए तैयार है। तो अब हम इसको अच्छे से वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद हम इसके ऑनर को ये ट्रैक्टर डिलीवर कर देंगे। तो आपने देखा कि केवल उसमें ऑयल ख़राब होने की वजह से और ऑयल कम होने की वजह से इसमें ब्रेक लगाने पे बहुत ज़ोरों से आवाज़ आ रही थी, बहुत तेज़ आवाज़ आ रही थी, जैसा कि आपने पीछे वीडियो में देखा होगा, गहराई से सुना होगा। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आया तो आप स्किप करके वीडियो को देख सकते हैं कि उसमें आवाज़ किस तरह से थी। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का ये हमारा वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें और हो सके इतना हमारे और किसान भाइयों में शेयर करें, ताकि उनको भी इस चीज़ के बारे में पूरी जानकारी मिल पाए। तो चलो दोस्तों, हम जल्दी मिलेंगे आने वाले इससे भी अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।